ये तो है भाई मेल, जिसको बोलते हैं कुत्ता सफेद। और ये भी मेल, ये बिक चुका है 14,500 का। ये मेल ब्राउन ब्राउन यानी कि कोका कोला कलर का, ये भी बिक चुका है। ये ब्लैक मेल, ये बिका नहीं है अभी तक। ये फीमेल सफेद, ये फिर फीमेल सफेद। ये मेल, ये भी बिक चुका है ब्लैक। ये भी फीमेल, ये बिका नहीं है अभी तक। कुल मिला के 5 मेल और 3 फीमेल हैं। और ये इनकी मम्मी। चल बैठ बैठ।